इस लड़के के पापा का बहुत समय पहले एक्सीडेंट में डेथ हो जाता है, लेकिन इस बंदे के पास वह बाइक होती है जिससे एक्सीडेंट हुआ था। तो आज इस लड़के की माँ का 75वां शादी का साल गिरा होता है। तो यह बंदा सोचता है कि मैं अपने पापा की टूटी फूटी पुरानी बाइक को न्यू करके माँ को शादी के साल गिरह पर गिफ्ट दे दूं, जिससे मेरी माँ बहुत ही खुश हो जाएगी। तो यह बंदा लग जाता है बाइक को बनाने में। लेकिन दोस्तों, लास्ट में बंदे ने कुछ इतना खतरनाक बना दिया जिसे देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। पर वह देखने से पहले एक बाप खाली पेट घर से बाहर निकल जाता है, क्योंकि जिम्मेदारियां उसकी भूख मार देती हैं। जिसको यह बात थोड़ी बहुत भी दिल पे लगी तो आज उस बेचारे बाप के लिए एक लाइक करके फॉलो जरूर से कर देना। और जो दिल की जगह पत्थर लिए बैठा है वह कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ ही इस भोले बाप के लिए कमेंट में यह वाला इमोजी डाउनलोड कर तो बाइक बनाकर गिफ्ट दे देता